إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو، حج کے تربیتی پروگرام کے طور پر یہ مجلس منعقد کی گئی ہے اور اس مجلس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی ہمارے بھائی نے یہ بات کی کہ مجھے آپ کے سامنے جس موضوع پر باتیں کہنی ہیں وہ محظورات احرام، یعنی احرام کی حالت میں کون سے ایسے کام ہیں جو نہیں کرنے ہوتے ہیں. آج دوپہر کے بعد تقریباً 2 بجے کا وقت رہا ہوگا یا اس کے آس پاس جو ہے، کچھ منٹ پہلے کچھ منٹ بعد، ہمارے ایک بھائی نے کال کر کے فون کر کے یہ بات کہی کہ آپ کا موضوع محظورات احرام ہے. آج کے اس پروگرام کے لیے آپ کو اس موضوع پر بات کہنی ہے. مسئلہ اصل موضوع پر بات کہنے کے تعلق سے نہیں ہے، مسئلہ یہ ذکر کرنا تھا ہمارے ان بھائیوں کے لیے جو اس طرح کی چیزیں ترتیب دیتے ہیں کہ اس سلسلے میں مشورہ کر لینا چاہیے کہ کون سی باتیں ہیں، اہم چیزیں ہیں جو آنی چاہیے اور لوگوں کے سامنے اس کا بیان ہونا چاہیے. جو لوگ حج کے لیے جا رہے ہیں، ایسے لوگ اگر مجلس میں ہیں تو حج کے احکام سے متعلق جو بنیادی باتیں ہیں، ضروری باتیں ہیں، وہ آ جانی چاہیے. اور اس کے لیے کیا ترتیب رکھی گئی ہے، کس کو کیا عنوان دیا گیا ہے، اس سلسلے میں کچھ باتیں عرض کر دی جائیں یا کچھ مشورہ کر لیا جائے، پہلے بات ذکر کر دی جائے تو بہتر ہوتا ہے. بہتر اس لحاظ سے ہے کہ ایک ترتیب بن جائے اور اسی ترتیب کے لحاظ سے پوری چیزیں، جو اہم چیزیں ہیں، وہ سب سامنے آ جائیں. جہاں تک اس موضوع کی بات ہے، ایسا کچھ مسئلہ نہیں ہے یہ کہ اس کو بیان کرنے کے لیے بہت زیادہ تیاری کی ضرورت ہے اور تیاری کا موقع نہیں ملا. میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں. مجھے اگر یہ معلوم ہوتا کہ ہمارے اور دوسرے بھائی کیا بیان کرنے والے ہیں تو اس کے لحاظ سے حج کی کون سی چیزیں اہم ہیں، کن چیزوں کی طرف توجہ زیادہ ہونی چاہیے، اس میں سے ایسی کون سی چیزیں ہیں جو رہ جا رہی ہیں، ان کے تعلق سے باتیں آپ کے سامنے عرض کی جاتی. کون سی چیزیں نہیں کرنی چاہیے حالت احرام میں، بہت زیادہ نہ اس سلسلے میں حدیثیں ہیں اور نہ بہت زیادہ معلومات ہیں. اور خاص طریقے سے اب جو حج کے لیے جا رہے ہیں، احرام کی حالت میں جو دن گزارنے ہوتے ہیں وہ بہت کم ہوتے ہیں، جو ٹائم ہوتا ہے وہ بہت کم ہوتا ہے، بہت کم ٹائم میں ہی یہ چیز ہوتی ہے. جب محظورات احرام کی بات کہی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ چیز دوسرے دنوں میں جائز ہیں، دوسرے وقتوں میں جائز ہیں، لیکن احرام پہننے کے بعد اور حج یا عمرے کی نیت کرنے کے بعد جب میقات سے گزرتے ہیں اور احرام کی حالت میں ہو جاتے ہیں تو پھر ان چیزوں کی پابندی ہوتی ہے. بس چند چیزیں ہیں، میں اگر 2 منٹ میں بیان کروں مسئلہ ختم ہو جائے گا.
यानी ऐसी कोई चीज नहीं है कि इसको आधा घंटा 15 मिनट 20 मिनट आपके सामने मैं बयान करूं, ऐसा कुछ है ही नहीं उसमें। और भी इस दौर में, इस दौर में कुछ चीजें पहले थी जो कुछ मसाइल होते थे, अभी वो सब चीजें खत्म हो चुकी हैं। हालात के लिहाज से ही कोई चीज पेश की जाती है, जैसे एक मामला है शिकार करने का, एहराम की हालत में शिकार नहीं। अब कोई आदमी एहराम की हालत में घर से निकला हुआ है, सफर के लिए जा रहा है, हवाई जहाज का सफर कर रहा है, हवाई जहाज का सफर करके वहां जाकर के हवाई अड्डे पर उतरेगा और वहां से फिर उमरा करने जाएगा, वही एहराम का कपड़ा पहन करके रास्ते में कहां किस चीज का वो शिकार करेगा। जाहिर सी बात है कि अब इस मसले का उससे कोई ताल्लुक नहीं रह जाता है। वहां भी जब रहेगा तो उस दौरान भी उसको ये चीजें नहीं होती। पहले जब लोग जमीन का सफर करते थे, रास्ता उनके पास अपनी सवारी होती थी, ऊंट की सवारी पर है, घोड़े की सवारी पर है, जब रास्ते में जाते रहते थे शिकार भी सामने नजर आते थे, शिकार करना आम तरीके से उनका तरीका भी था, तो शिकार भी कर लेते थे, शिकार करके गोश्त भी खा लेते थे। सहाबे कराम की एक जमात एक मर्तबा एहराम पहन करके निकली, बीच में एक ऐसे सहाबी जिन्होंने एहराम नहीं पहना था, वो एहराम की हालत में नहीं थे, उनके लिए शिकार करना जायज, दूसरों के लिए शिकार करना जायज नहीं। उनको एक शिकार नजर आया, एक जानवर जिसका गोश्त खाना जायज है। मैं ये बातें जो है ये हदीसें ही पेश कर रहा हूँ। मैंने कहा कि अब ये चीजें पेश नहीं आती हैं, ये सब मसाइल नहीं आते हैं, लेकिन मैं ये चंद हदीसें हैं जो पेश कर रहा हूँ आपके सामने। उनके लिए मसला ये आया, ये परेशानी हुई कि वो एहराम की हालत में नहीं थे, उन्होंने सोचा मैं शिकार कर लूं। सहाबे कराम जो मौजूद थे वो शिकार नहीं कर सकते थे क्योंकि वो एहराम की हालत में थे। जब ये सवारी पर सवार हुए शिकार करने के लिए, अपने तीर अपने कमान जो है भूल गए थे, उनसे उनसे कहा थोड़ी मदद करो, सवारी पर चढ़ने के बाद फिर उतर के दोबारा लेना जरा मुश्किल काम होता है। कहा कि जो है मदद कर दो, दे दो। कहा कि नहीं, हम मदद नहीं करेंगे। मसला असल शरई मसला इसमें ये है कि अगर शिकारी करने वाले शिकारी शिकार करने वाले शख्स की कोई मदद भी कर देगा एहराम में रहने वाला शख्स, तो फिर वो शिकार का गोश्त नहीं खा सकता, वो उस शिकार का गोश्त वो नहीं खा सकता। अगर इशारा भी कर दिया है तो नहीं खा सकता। उसके लिए अगर ये किया गया है शिकार, तो गोश्त खाना वो उसके लिए जायज नहीं है। लेकिन कोई खुद से शिकार करके हदीये के तौर पर उसे पेश करता है खाने के लिए, तो खा सकता है। पहले से उनको ये मसला मालूम है, किसी ने कोई मदद नहीं की थी उनके, उन्होंने शिकार किया। तो ये उस जमाने के सफर में चीजें होती थी, और उसके लिहाज से एहराम की हालत में जो चीजें हराम है खास तरीके से उसकी तरफ तवज्जो दिलाई जाती थी। ये जायज चीजें होती हैं, लेकिन एहराम की हालत में उसे मना। तो अभी तो शिकार का मसला बयान करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि शिकार का कोई मसला आपको पेश आने वाला नहीं। अब दूसरी चीज, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा की मशहूर हदीस, उसी में ये जिक्र किया गया है कि एहराम की हालत में क्या क्या चीजें नहीं करनी चाहिए। कपड़ा पहनने के बारे में फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ला यलबसुल कमीस वला सरावील, कमीस नहीं पहनेगा, सिरवाल नहीं पहनेगा। सिरवाल ये पैजामा पैंट जो भी कह लीजिए उसको कहते हैं अरबी में, और कमीज जो हम कमीज पहनते हैं हम लोग, ये कमीज है, ये कहा कि ये नहीं पहनेगा एहराम की हालत में। मर्दों के लिए ये हुक्म है, ये नहीं पहनेगा, मोजे नहीं पहनेगा, जिसे अरबी में खूब कहा जाता है मोजा, चाहे जिस चीज का भी हो, बहरहाल उसे वो सच छुपाना नहीं है, वो भी नहीं पहनेगा। अल्लाह के रसूल सल्लम ने कहा अगर कोई शख्स ऐसा है कि जूता नहीं है उसके पास, चप्पल नहीं है उसके पास पहनने के लिए, मजबूरी है, अब क्या करे,
उसके पास मोजा ही है, वो मोजा चमड़े का होता था, वो मोजा पहन करके वो चलते भी थे, कोई परेशानी नहीं होती थी, ऊपर से जूता पहनना कोई जरूरी नहीं होता था। कहा कि अगर मोजा ही है, मजबूरी है, तो उसको काट ले। टखना उसका नजर आने लगे और उसके बाद उसी को पंचूते जैसा बना ले, उसी को पहन करके आराम की हालत में रहे, कोई मसला नहीं। अभी मैंने आपसे कहा, अभी ये सब मसले किसी को पेश नहीं आते। शक्ल ये होती है कि जब आदमी घर से निकलता है, इहराम के कपड़े घर से ही पहन लेता, और जब मीकात का मामला आता है, जहां से उसे नियत करनी होती है और वहीं से असल इहराम के मसाइल शुरू होते हैं कि अब कौन कौन सी चीजों की पाबंदी है, वहीं से वो शुरू होता है। और ये तो पहले से ही कपड़ा पहने हुए है इहराम का, इहराम के इस दो कपड़े जो ऊपर एक चादर है, नीचे एक चादर है, बाजार में ये चीज बिकती है, खरीद करके लेकर के आया, उसे पहन लिया, हमेशा पहले से देखता भी था दूसरों को, और उसे भी मालूम था कि हज करना है या उमरा करना है तो मुझे इहराम का ये कपड़ा पहन लेना है और इहराम के इस कपड़े में रहना है। उर्दू में एक चीज बहुत मशहूर है, लोग बयान करते रहते हैं कि सिले हुए कपड़े नहीं पहनेगा, यानी सिले हुए कपड़े पहनना जायज नहीं, सिले हुए कपड़े पहनना जायज नहीं, ऐसा कुछ मसला नहीं है उसका। जो हम एहराम के कपड़े जो खरीदते हैं वो भी सिला रहता है आखिर, बल्कि ये जो कमीज की शक्ल में, पैंट की शक्ल में, जिसमें किसी खास उज्व को, जिस्म के किसी खास हिस्से का नाप लेकर के सिला जाता है, ऐसे सिले हुए कपड़े पहनना जायज नहीं है। उस वक्त वो कपड़े नहीं पहन सकते। ऐसा नहीं है कि वो एक चादर है, चादर के आखिर में कभी वो धागे न उड़े, उसको जो है सील दिया जाता है, ये सिला हुआ कपड़ा वो कोई मसला नहीं है, वो जो है एहराम का ही कपड़ा, सिला होना ये कोई मसला नहीं है उसके, बल्कि ये जो साइज के सिले जाते हैं, जिस्म की साइज लेकर के सिले जाते हैं, जिसमें अरबी में कहते हैं इहाता होता है, जैसे ये गोल इसको बना करके सिला गया है, नीचे जो कपड़ा होता है सिरवाल जिसे कहते हैं, उसको जो है पैर के साइज लेकर के सील दिया जाता है, इस तरह के सिले हुए कपड़े पहनना इससे मना किया गया है, एहराम की हालत में नहीं। और कोई भी आदमी जो हज के लिए जाता है, उमरे के लिए जाता है, उसको ये चीज अच्छी तरह से मालूम है कि मुझे एहराम के यही दो कपड़े, दो चादरें ऊपर की और नीचे की, इसी चादर में मुझे रहना है, सर नहीं छुपाना है, सर नहीं छुपाना है, सर पर कोई अलग से कपड़ा नहीं। ये भी एक लफ्ज आया, वलल बरानिस वलल अमाइम, न टोपी पहनेगा और न ही पगड़ी बांधने का मामला है, सर पे कोई चीज नहीं, सर को ऐसे ही खुला हुआ छोड़ेगा, ये उसके लिए हुक्म है एहराम की हालत में। लेकिन अगर मैंने आपसे कहा कि एहराम की हालत में वक्त बहुत कम रहता है अभी लोगों के लिए, सफर जो होता है ये बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं, रास्ते में मुश्किल से 2 घंटे का मामला होता है, उसके बाद वो पहुंच गए जद्दा, पहुंच गए करीब, पहुंच गए उसके मदीना गए, तो मदीने से पहुंच जाने के बाद वहां से ज़ुल्हुलैफ़ा में एहराम बांधते हैं, यहाँ से एहराम का मसला नहीं होता। अब एहराम के बाद जितना भी लगेगा उसको टाइम, 2 घंटा 3 घंटा 4 घंटा, मक्का पहुंच गया, पहुंचने के बाद जाके उमरा करेंगे, उमरा करते ही मुकम्मल उमरा होते ही फिर से अपना आम लिबास जो पहनते हैं उसी लिबास में आ जाएंगे, एहराम का मसला खत्म हो जाता है। बहुत कम मुद्दत होती है। वो जमाना था जब ज़ुल्हुलैफ़ा से निकले एहराम बांध करके मक्का कई दिन के बाद पहुंचते थे, ये रास्ता उसी एहराम के कपड़े में गुजरता था। इसी तरह से बाद में जब हज का मामला होता, 8वीं ज़िलहिज्जा को एहराम बांधेंगे, फिर अब एहराम का मसला पैदा होगा, 9 ज़िलहिज्जा 10वीं ज़िलहिज्जा को जैसे ही कंकड़ी मारा जमरे अकबा को, 7 कंकड़ियां मारी, कुर्बानी की और
बाल छोटा कराया या बाल को मुड़वा लिया, बस एहराम की पाबंदी खत्म हो गई यहां से पूरी। मुख्तसर वक्त के लिए अभी ये चीज होती है बहुत, क्या सर नहीं छुपाना। इसमें भी अगर कहीं रात में सोए हुए हैं, चादर ओढ़े थे और रात में बेख्याली में चादर सर के ऊपर आ गई, तो कोई मसला नहीं है। इसे एहराम की खिलाफ वर्जी नहीं कहा जाता, क्योंकि ये नींद की हालत में है और नींद की हालत में फिर इंसान मुकल्लफ नहीं रह जाता है। बेदारी की हालत में ही सोने के टाइम में सर जो है नहीं छुपाएंगे, लेकिन सोने की कैफियत में अगर ऐसा हो गया, सोए सोए हमें होश नहीं था, सोए सोए वैसा हो गया, अल्लाह ताला की यहाँ इसके ऊपर कोई पकड़ नहीं है। खुशबू नहीं इस्तेमाल कर सकते एहराम की हालत में, खुशबू इस्तेमाल नहीं कर सकते। एहराम से पहले कर ले, एहराम के बाद जो है खुशबू इस्तेमाल नहीं कर सकते। एहराम की हालत में खुशबू इस्तेमाल करने से मना किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इसी तरह से बाल नहीं कटवा सकते एहराम की हालत में, नाखून नहीं कटवा सकते, काट नहीं सकते। ये सारी चीजें ऐसी हैं कि अगर एक लफ्ज में मैं कह दूं आपको, मैंने कहा आपको कि शुरू में सिर्फ अगर इतना कह दूं कि नाखून बाल जो भी इस तरह की चीजें हैं, एहराम पहनने से पहले ही नहाने से पहले अच्छी तरह से ये जो बाल जरूरी बाल निकलवाने होते हैं, काटने होते हैं, वो सफाई कर ले, नाखून वगैरह काट ले और नहा करके उसके बाद एहराम का कपड़ा पहन ले। अब ये पाबंदी की चीजें, मसला सब खत्म। अब ना नाखून काटना है ना बाल काटने का मामला आएगा। बाल भी ना मुड़वा सकता है ना काट सकता है एहराम की हालत में, इससे भी मना किया गया, उसके लिए ये जायज नहीं। एक मतलब एक सहाबी काबी इब्ने उजरा रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये एहराम के महजूरात के बारे में बस यही हदीसें हैं, ये गए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज के लिए, उस मौके पर ये भी थे और एहराम की हालत में इनके सर से जुएं बहुत गिरने लगी, बहुत परेशान। देखा आपने कि बहुत परेशान है ये, सर में जुएं थी और बहुत परेशान है ये। आपने उनसे पूछा यूजी का हवामुका या हवाम रासिका, क्या तुम्हारे सर के ये जुएं छोटे छोटे तुम्हें तकलीफ पहुंचा रही हैं, तुम्हें लगता है परेशानी हो रही है, देख करके आपने महसूस कर लिया। कहा कि हाँ। कहा आपने एहराम की हालत में तो अब ये न बाल कटवा सकते हैं न मुड़वा सकते हैं, और इसका सबसे बेहतरीन इलाज यही है कि बाल मुड़वा दो, सारे जुए खत्म हो जाएंगे साथ में, बेहतरीन उसका इलाज है। दवाएं और सब चीजें छोड़िए, बेहतरीन चीज ये कि बाल ही मुड़वा दो पूरे जो। अल्लाह के रसूल सल्लम ने कहा कि तुम अपने बाल मुड़वा दो एहराम की हालत में, ये जायज नहीं है। लेकिन अगर एहराम की हालत में ऐसा कुछ कर लिया जो जायज नहीं है, तो बस उसे एक कुर्बानी पेश करनी होगी, उसका जो फिदिया है वो फिदिया देना पड़ता है। फिदिया में एक अहम चीज यही है कि कुर्बानी, नहीं तो फिर रोजे और मिस्कीन को खाना खिलाने का मसला है। बस ये फिदिया होता है उसका, अगर कोई ऐसा काम कर गया जो कि एहराम की हालत में करना जायज नहीं है, तो उसको उसका फिदिया ही देना पड़ता है। अल्लाह के रसूल सल्लम ने उस सहाबी से कहा कि आप बाल मुड़वा दो, आपकी जो सर की में तकलीफ हो रही है, इन जुओं की वजह से जो परेशानी है, इस परेशानी को खत्म करने के लिए बाल मुड़वा दो आप, और बाल मुड़वाने के बाद जो उसका फिदिया है वो फिदिया उसके बाद दे दो आप। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत का एक अच्छा अंदाज था, वरना हम जैसे लोग होते तो शायद उस मौके पर पहले उस सहाबी को डांटते, क्या इतना भी तुम्हारे सर में इतने जुए क्या करते हो। न जाने कितनी उनको जो है बातें सुननी पड़ती, हज के लिए चले आ गए, इतने भी सफाई का ख्याल नहीं होता, कहां से इतनी जुए आ गई तुम्हारे सर में, न जाने कितनी बातें जो है कह जाते हम लोग जो है, या ये भी कह देते चलो चलो जुएं परेशान कर रही हैं, थोड़ा सा और तो टाइम बचा हुआ है, सबर करो, जैसे ही हज खत्म हो जाएगा यानी 10 ज़िलहिज्जा, उसके बाद जो है तुम ये कर ले।
उम्रा हो जाएगा, तुम अपने जो है सर के ये बाल मुड़वा लेना। लेकिन आपने उनकी तकलीफ को देख करके जो उनके लिए मुनासिब हल था वो आपने उनको बता दिया। ये हज एहराम की हालत में क्या चीज़ें नहीं करनी होती हैं। बकिया जो चीज़ें हराम हैं हमेशा वो तो कभी भी नहीं कर सकते, ना एहराम की हालत में कर सकते हैं, ना एहराम के बगैर कर सकते हैं, किसी हाल में भी नहीं कर सकते। ये चीज़ें हैं, ये जहन में रख खें। बहुत मामूली चंद बातें मैंने आपसे कहा, न बाल कटवा सकते हैं, न नाखून काट सकते हैं, और न ही सिला हुआ, जिसका मतलब यह है कि जो साइज के लिहाज से सिला हुआ कपड़ा होता है वो कपड़े नहीं पहन सकते, और सिर्फ जो है चादर ऊपर नीचे, रंग चाहे जो ही हो, जो भी हो, सफेद कोई जरूरी नहीं है, खुशबू नहीं इस्तेमाल कर सकते। इसीलिए जाफरान और वर्स का लफ्ज भी आता है कि इन चीज़ों को इस्तेमाल ना किया जाए खुशबू के लिए। उस ज़माने में ये चीज़ें इस्तेमाल होती थी, खुशबू की कोई चीज़ इस्तेमाल ना करें। अगर उस दौरान नहाने की ज़रूरत पेश आ जाती है तो एहराम की हालत में नहा सकते हैं, नहाने की कोई पाबंदी नहीं है। ये मसले के लिहाज से मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। एहराम की हालत में नहा सकते हैं, अगर नहाना जरूरी है तो नहाना ही है, लेकिन अगर जरूरी भी नहीं है लेकिन सफाई के लिहाज से नहाना चाहते हैं और एहराम की हालत में है तब भी नहा सकते हैं। अलबत्ता खुशबू वाला साबुन इस्तेमाल नहीं, क्योंकि खुशबू इस्तेमाल करना चाहिए तो चाहे ये खुशबू जिस शक्ल में भी हो। साबुन भी अभी जो आज मार्केट में हमारे लिए अवेलेबल हैं, अक्सर साबुन ये खुशबू वाले होते हैं, तो खुशबू वाला साबुन इस्तेमाल किए बगैर। बाज लोगों के बाल झड़ते रहते हैं, नहाएंगे तो बाल झड़ेंगे, पानी लगाएंगे तो बाल झड़ जाएंगे, बाल जो खुद से गिर जाते हैं उसका भी कोई मसला नहीं, सोते भी हैं तब भी बाज लोगों के बाल गिरते हैं। बाल जो खुद से झड़ते हैं, गिरते हैं, इसका कोई मसला नहीं, ये कोई पाबंदी नहीं है, क्योंकि वो हमारे हाथ में नहीं है। हमेशा इंसान को जो मुकल्लफ बनाया जाता है वो इस चीज का मुकल्लफ होता है जो उसके अपने हाथ में, जो उसका वो अमल कर सकता है, उसके लिहाज से उसको वो चीज उसका पाबंद बनाया जाता है। लेकिन जो उसके अपने हाथ में नहीं है, बाल गिर रहे हैं तो बाल गिरने से कोई मसला नहीं। बाल अगर नहाने में गिरते हैं तब भी कोई मसला नहीं है कि अगर बाल नहाने के वक्त गिरते हैं तो मैं नहाऊंगा ही नहीं, ऐसा कोई मामला नहीं है। नहाना उसके लिए जायज है। नहाना सफाई के तौर पर भी हो सकता है, मैंने आपसे कहा नहाना अगर जरूरी हो गया है, ऐसी कोई चीज हो गई जिसकी वजह से नहाना जरूरी हो जाता है तब भी जो है उसके लिए नहाने, इसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है एहराम की हालत में। एहराम के ताल्लुक से ये बात भी जहन में रखिए। मैं तो ये जो चीजें नहीं करनी चाहिए उसके बारे में बताया, लेकिन अगर हम थोड़ी देर के लिए और एक मसला है वो आपके सामने वाजे करें, थोड़ा बयान करें उसके ताल्लुक से। अभी हमारे एक भाई आपके सामने कुछ इस तरह की चीज़ें भी जिक्र कर रहे थे। आप हज के लिए जा रहे हैं, हज की इस इबादत में एहराम की एक पाबंदी, इस पाबंदी के अंदर अगर आप गौर करेंगे तो आपको ये चीज़ ज़्यादा नजर आएगी कि हमें फितरत की तरफ ले जाया जा रहा है। नेचर, फितरत जो है, इंसान की जो फितरत है, जो उसकी फितरी जिंदगी है, उस जिंदगी की तरफ ले जाता है। हज के अहकाम में ऐसी चीजें बहुत ज्यादा हैं जिसमें इंसान को फितरत की तरफ ले जाने की ताकत, यानी फितरत की तरफ जाना चाहिए उसे। इंसान की फितरत क्या होती है, आज हम लिबास वगैरह के ताल्लुक से बहुत ज्यादा एहतमाम करते हैं। लिबास की फिटिंग, लिबास सिलाना हो या दुकान से खरीदना हो, इसका बहुत ज्यादा एहतमाम होता है कि उसकी फिटिंग बहुत सही आनी चाहिए, और तरह तरह के अच्छे से अच्छे लिबास, और उसके लिए न जाने कितना वक्त उसके इंतखाब में, और बाद में सिलाने और पहनने के लिहाज से उसमें कितना वक्त अपना सर्फ करते हैं, कितना एहतमाम करते हैं। एक ये जिंदगी है और एक जिंदगी ये है कि कपड़ा लिया ऊपर जो है डाल लिया, एक कपड़ा लिया नीचे बांध लिया लुंगी की तरह से, जैसे एहराम का कपड़ा होता है बांध लिया चले गए हज के लिए उमरा करने के लिए, ये एहराम का कपड़ा।
इसमें ना जिस्म में फिट आने का कोई मामला है, फिटिंग के साथ सिलाई का कोई मामला नहीं, कोई चीज नहीं, उस फितरत की तरफ है। आदत डालें कि हम अपनी जिंदगी, जो आज हमारी ये जिंदगी बहुत ज्यादा गैर फितरी अंदाज से बसर हो रही है, हम चाहे सवारी का मामला हो, चाहे बैठने और उठने का मामला हो, अक्सर चीजें हमारी अब गैर फितरी होती जा रही है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा बीमारियों का मसला भी लोगों के साथ होता रहता है। गैर फितरी अंदाज होता है, ज्यादा उसी को इख्तियार करते, ज्यादा उसी के बारे में सोचते रहते। बस भाइयों ने यह जिक्र किया कि पिछले सालों में बाज टूर्स और ट्रेवल्स वालों ने इतना इंतजाम किया बाज हाजियों के लिए कि पूरे हज में एयर कंडीशन बस और उसी बस में उनका रहना है, सब कुछ जो है उनके इंतजाम हैं। यहाँ तक कि अरफा के मैदान में भी ले गए तो उसी बस में अरफा के मैदान में ठहरे रहे और फिर उसी में उनकी वापसी। अरफा का मैदान कैसा है, क्या चीज है, कुछ मतलब नहीं उसे। ये भी एक हज का अंदाज है। एक आदमी जो इस अंदाज से हज कर रहा हो कि उसका पूरा हज का ये सफर बस ऐसे ही गुजर जाएगा, गैर फितरी अंदाज। जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी और बाद में भी ये चीज रही कि आप देखेंगे कि सिवाय खेमों के वहां पर हज के लिए गया और कोई चीज वहां नहीं, घर जैसा कोई अंदाज नहीं। वो बड़ा फितरी, यानी फितरी चीजें हैं हज के अंदर अगर आप देखेंगे तो, और उसी लिहाज से लोगों को वहां जाना होता है, उसी लिहाज से हज करना होता है, और थोड़ी मशक्कत और परेशानी भी बर्दाश्त करनी होती है। औरतों के लिए कहा गया कि उनका जिहाद यही हज है, उनके लिए हज ये जिहाद है, उसमें उनको इतनी परेशानियां और मशक्कतें उठानी है, उनके लिए वो एक जिहाद है। ये हम चीज कि हम हज की चीजों को इतना आसान कर लें, इतना आसान कर लें कि उसमें थोड़ी भी मशक्कत ना बर्दाश्त करना चाहें, तो ये गैर फितरी अंदाज उसमें भी अपनाएं नहीं। आते हैं मुजदलिफा, मुजदलिफा में रात में वैसे ही खुली छत, कोई चीज नहीं, आसमान के नीचे आराम से सो गए, वो फितरी जिंदगी, ना कोई खेमा ना कोई चीज, फितरी अंदाज जिंदगी का। हज के बारे में सोचिए, बिल्कुल फितरी अंदाज है जिंदगी का, उस चीज की तरफ उसमें ज्यादा तवज्जो। अरफा का मैदान, वहां ठहरना है, मुजदलिफा है, वहां ठहरना, वैसे ही खुली खुले आसमान के नीचे सो जाना है। आएंगे मीना, मीना में भी कंकड़ियां मारना, ये करना, सारे काम जो है बिल्कुल फितरी अंदाज के, फितरी चीजें हैं। आदमी को उसकी तरफ लौटना चाहिए। गैर फितरी अंदाज अपनाने की वजह से आज ये मसाइल है कि बहुत सारी बीमारियों में आदमी घिरा हुआ है। दो कदम न चलने की वजह से मामला ये हो गया है कि न जाने कितनी बीमारियां, डॉक्टर सिर्फ ये कहता है पैदल चलो सब सही हो जाएगा, वो फितरी अंदाज। बहुत सारी बीमारियां दूर जाएंगी, कम से कम हज के अंदर गए पैदल तवाफ कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पर जा रहे हैं, ये हज के अरकान है, हज की ये चीजें, बड़ा फितरी अंदाज है इबादत का, उसकी तरफ लौट करके आए, उसकी तरफ आए, फितरत की तरफ आए, अपनी आम जिंदगी को भी फितरत जैसा बनाए। जो ये अंदाज नहीं होना चाहिए कि बस जितना आराम हो सकता है उतना आराम कर ले, चाहे अरफा का मैदान हो, चाहे मुजदलिफा का मैदान हो, चाहे मीना का मामला हो, चाहे तवाफ का मसला हो, चाहे सही का मसला हो, जितने भी मसाइल हैं, बस आराम से जितना भी आराम से कर सकते हो वही असल है और कोई नहीं। इसमें आराम नहीं ढूंढना चाहिए, आराम के बारे में सोचना भी नहीं चाहिए, थोड़ी मशक्कत उठाएं और फितरी जिंदगी की तरफ जो है लौट करके आए।
کوشش کرنا چاہیے انسان کو. حج کی ایک تعلیم کہیے یہ بھی ہے, حج میں جو احکام ہیں اس میں ایک سبق یہ بھی ہے. اگر اس کا خیال کر لیں تو میں سمجھتا ہوں لوگوں کے لیے بہت بہتر ہے. بقیہ اور ہمارے بھائیوں کے کیا جو ہے موضوعات ہیں مجھے پتہ نہیں ہے, اس لیے میں ایسا نہیں چاہتا کہ کسی اور کے موضوع میں گھس جاؤں. یہ چند باتیں جو تھیں, احرام کی حالت میں کیا چیزیں نہیں کرنی چاہیے اور کن چیزوں سے بچنا چاہیے, وہ باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی. اسی پر ہم اپنی یہ بات ختم کرتے ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.